आपने कभी महसूस किया कि शॉपिंग बैग की खड़खड़ाहट, शुर-शुर आपको हद से ज़्यादा चिढ़ाने लगती है? आप काम कर रहे हों, कुछ पढ़ रहे हों या बस सुकून से बैठे हों और कोई पास बैठकर बैग हिलाना शुरू कर दे, तो आपके दिमाग में आता है कि भाई बंद करिए। आइए समझते हैं कि आखिर ये सब क्यों होता है कि ये मामूली सी आवाज़ हमें इतना इरिटेट क्यों कर देती है कि बाज़ औक़ात तो ख़ानदान के अफ़राद आपस में ही झगड़ पड़ते हैं। दरअसल हमारे कान जब भी कोई आवाज़ सुनते हैं तो दिमाग को 2 फैसले करना होते हैं। पहला ये कि ये किस चीज़ की आवाज़ है और दूसरा ये कि क्या मुझे इस आवाज़ के रद्द-ए-अमल में कुछ करना है या फिर नहीं। अब जब हमारे कान ये शॉपर की खड़खड़ाहट सुनकर दिमाग तक पहुँचा